हाय फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप लोग अच्छे से होंगे। मैं भी यहाँ अच्छे से हूँ। और मैं जो आप लोग के साथ आज शेयर करने वाली हूँ वो है एक कैंडी जिसे मैंने बनाया है गुड़, हल्दी और अदरक से। और ये कैंडी आजकल जो बारिश का मौसम जो चल रहा है उसमें सर्दी खांसी ये सब तो लगा ही रहता है, पर हमें इससे बचना अभी बहुत ज़रूरी है क्योंकि कोरोना जिस तरह से फैला हुआ है उससे हमें सर्दी खांसी होने से बचना ज़रूरी है। इसलिए ये कैंडी आप अपने घर में बना के रखें, खुद खाएं, बच्चों को खिलाएं। और यहाँ मैंने लिया है एक पैन जिसमें डाल दिया मैंने 2 चम्मच घी। और यहाँ मैंने डाल दिया है गुड़। यहाँ गुड़ को मैंने कद्दूकस जो होता है उसे कस करके तब उसका बुरादा तैयार किया था, तब मैंने इसमें डाला है। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ थोड़ा पानी। इस कैंडी को बारिश के मौसम में ज़रूर बना के अपने घर में रखें और कभी भी दिन भर में एक कैंडी खाएं, जिससे हमें सर्दी खांसी से बचे रहते हैं। यहाँ मैंने डाल दिया अदरक। यहाँ मैंने डाला है हल्दी। हल्दी आप तो कम ही डालें क्योंकि ये कड़वा हो सकता है। अगर आप ज़्यादा हल्दी डालेंगे तो ये कड़वा हो जाएगा। और मैंने जो यहाँ हल्दी मैं जो डाल रही हूँ वो मैंने गोटा हल्दी लिया था। मैं गोटा हल्दी ही यूज़ करती हूँ जो मैं मिक्सी में पीस लेती हूँ। और इस तरह से मिलाते हुए इसे चलाना है, भूनना है अच्छे से। अगर आपका गला बैठ जाए या किसी भी खांसी सर्दी जो भी हो, उसमें ये जो कैंडी होता है वो बहुत ही फ़ायदा करता है। और बारिश के मौसम में तो ये कैंडी बना के रखना ही चाहिए। अब मैंने एक प्लेट लिया जिसमें थोड़ा सा मैंने गुड़ डाल दिया ताकि जब मैं उसे रखूं गुड़ को तो वो चिपके ना उसमें। मैं डाल देंगी उसमें सारा और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। अब ये ठंडा हो चुका है। अब मैं अपने हाथों में घी मैंने मल लिया है। अब मैं इसका शेप बनाऊंगी। आप किसी भी शेप में इसे बना सकते हैं। आप चाहे तो छोटा छोटा बड़ा जैसा भी शेप आप चाहें आप इसे बनाएं। और सर्दी खांसी के लिए ये कैंडी ज़रूर इस्तेमाल करें। आई होप आपको ये मैंने जो शेयर किया वो कैंडी आपको पसंद आया होगा। अगर आपको मेरी रेसिपी वीडियोस पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को करिए सब्सक्राइब, मेरे वीडियोस करिए लाइक और शेयर, और इसी तरह बने रहिए और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ और वीडियोस के लिए मेरे चैनल पे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय।